तो हम आज अपने पास देखिए भाई रामपुरी का मिल्क किट रहने वाले। देखिए भाई प्राइस में डिटेल के साथ बताऊंगा। सबसे पहले मेरा लोकेशन समझा दूँ। मेरा लोकेशन पहाड़ी शरीफ, चार मीनार मस्जिद, मावलपल्ली रोड। मेरा नंबर देखिए भाई डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वहाँ से मेरे को कॉन्टैक्ट कर ले। देखिए भाई देखते आप बहुत ही बेहतरीन है। देखिए भाई एक दिन का बच्चा आ रहा, देखिए भाई देख सकते हैं आप। बॉटल फिटिंग का बच्चा है, देखिए एक्टिव सेहतमंद है, देख सकते हैं आप लोग। एक जगह खड़ा नहीं, देखिए भाई मेल किट है। देखिए रामपुरी के अंदर देख सकते हैं आप, एकदम वाइट कलर के अंदर है। देखिए भाई पूरा सिर्फ एक आइस के पास ब्लैक डॉट आ रहा है। देखिए भाई और देख सकते हैं आप, खाली मुंह के ऊपर ब्लैक डॉट आ रहा है, देख सकते हैं आप, बहुत ही बेहतरीन है। इसका प्राइस देखिए भाई 1500 रुपये इसका आस्किंग प्राइस रहने वाला है। देखिए भाई नेगोशिएबल के साथ रहेगा। देख सकते हैं आप एकदम एक्टिव है, देखिए एक जगह ठहरा नहीं। देख सकते हैं आप, बहुत ही बेहतरीन बच्चा है। जिस किसी को मेरे नंबर पर कॉन्टैक्ट कर ले। देखिए भाई मेरा लोकेशन एक बार फिर से समझा दूँ। मेरा लोकेशन पहाड़ी शरीफ, चार मीनार मस्जिद, मावलपल्ली रोड। मेरा नंबर देखिए भाई डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वहाँ से मैं कॉन्टैक्ट कर ले। देखिए भाई देख सकते हैं आप, बहुत ही बेहतरीन है, देख सकते हैं आप लोग, देख सकते हैं। चलिए इसी तरह से और भी अपडेट देते रहूँगा। जितना हो सके चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें।